हेलो दोस्तों, नमस्कार। क्राइम तक के इस एपिसोड में हम बात करेंगे राधा अग्रवाल की मृत्यु किस प्रकार से हुई और किस प्रकार से वह एक सोशल मीडिया पर आने से उसके जीवन का अंत हो गया। तो यह बात है 2009 की, जब राधा अग्रवाल पुणे के महाराष्ट्र में रहती थी और वह राधा अग्रवाल के पति का नाम किशोर चंद था, जो कि एक रियल एस्टेट का बहुत बड़ा व्यापारी था। राधा अग्रवाल के एक बेटा था जिसका नाम था मानव अग्रवाल, जिसकी उम्र थी 16 वर्ष। और राधा अग्रवाल के पास में पैसों की कोई कमी नहीं थी। उसके पिता के पास में भी बहुत सारे पैसे थे और उसके पति के पास में बेशुमार दौलत थी। अब उसे बेशुमार दौलत तो मिल गई, लेकिन उसे पति का प्रेम, बेटी का प्रेम न मिल सका, क्योंकि पति बहुत सारे काम और रियल एस्टेट के कामों के कारण वह बाहर रहता था और उसका बेटा था वो पढ़ाई के लिए बाहर विदेश गया हुआ था। अब राधा अग्रवाल बहुत परेशान रहने लगी और थोड़े दिन बाद में उसकी एक सहेली उसे बताती है कि सोशल मीडिया पर फेसबुक नाम का एक ऐप है जहाँ पर हम हमारा टाइम पास कर सकते हैं और अच्छे मित्र बना सकते हैं। अब राधा अग्रवाल सोशल मीडिया के फेसबुक प्लेटफॉर्म पर पहुँच गई। वहाँ से फेसबुक को जैसे ही इंस्टॉल किया और उस पर आईडी लॉगिन की और उसी समय से उसके हज़ारों फॉलोवर हो गए और उसकी पोस्ट पर कई लाइक आने लगे, कमेंट्स आने लगे और उसके बहुत सारे दोस्त बन गए। उससे वहीं से उसकी मौत का कारण शुरू होता है। वहाँ पर जैसे ही वह अपनी पोस्टें अपलोड करती, काफ़ी खुश रहने लगी। लाइक, कमेंट, शेयर को देखकर वह बहुत खुश रहने लगी और वहीं पर उसकी ज़िंदगी में एंट्री होती है आनंद निगम के नाम के व्यक्ति की। जैसे ही आनंद निगम व्यक्ति उसके पास में फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजता है, उधर से राधा अग्रवाल की तरफ से फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली जाती है। हाय हेलो का मैसेज होता है दोनों तरफ से और बातचीत होने लगती है। करीबन 2 महीने की बातचीत के बाद में दोनों आपस में बहुत गहरे और नज़दीकियों के अंदर आने लग गए और जैसे मैसेंजर से तुरंत वह व्हाट्सएप कॉल, डायल कॉल पर आ गए और वहाँ पर घंटों बात होने लगी। थोड़े समय, करीबन 6 महीने के बाद में दोनों की डेट होने लगी। राधा अग्रवाल की इसी कमज़ोरी का फ़ायदा उठाकर आनंद निगम यह सोचता है कि इसको मैं मार दूं और इसके पैसों और इसके जो जेवरात हैं उससे वह अपना कर्जा चुकाने का प्रयास करता है और वह ऐसा एक जाल बुनता है जिसमें राधा अग्रवाल फंस जाती है। राधा अग्रवाल अब यहीं से आनंद निगम के दिमाग में खुरापाती आइडिया आता है और वह सोचता है कि मैं राधा अग्रवाल को मार दूं और उसके जो पैसे और जेवरात है वह लेकर मेरा कर्जा चुका दूं, क्योंकि वह पैसे से बहुत गरीब था। वह एनी टाइम फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पर बातें करते रहता था लेडीज़ों से, इसलिए उसके बहुत सारा कर्जा हो गया था और उसने मारने का प्लान बनाया। अब उस प्लान को वह सक्सेस करने के लिए एक और प्लान बनाता है और राधा अग्रवाल को बोलता है कि तुम्हारी फ़ोटोज़ पर लाइक्स, कमेंट, शेयर बहुत आते हैं, तुम एक सेलिब्रिटी हो। और राधा अग्रवाल यह सुनती है तो वह बहुत खुश होती है और राधा अग्रवाल को एक आइडिया देता है कि तुम्हारी फ़ोटो को हम न्यूज़पेपर में छपाएं और मैगनीज बुक के अंदर अपलोड होने के लिए वहाँ पर अप्लाई करें। तो राधा अग्रवाल इस बात के लिए मान जाती है और राधा अग्रवाल बोलती है कि इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा। तो आनंद अग्रवाल बोलता है कि तुम्हारी बहुत अच्छी पिक्चर, कैमरे से पिक्चर लेनी पड़ेगी और उसे हम न्यूज़पेपर में डलवा देंगे। अब इसके लिए वह एक लोकेशन और एक दिन डिसाइड करते हैं। 18 सितंबर 2009 को इस जगह पर आ जाना और वहीं पर जाने के लिए जैसे ही राधा अग्रवाल एग्री होती है और वह अपना प्लान सक्सेस करने के लिए वहाँ पर हर चीज़ ले जाने का प्रयास करता है। और राधा अग्रवाल उस समय सुबह के जल्दी समय पर निकलती है और घर पर बोलती है कि मैं शिरडी के साईं बाबा अपनी सहेलियों के साथ जा रही हूँ और वहाँ से निकल जाती है। निकलकर करीबन 40 किलोमीटर दूर पुणे महाराष्ट्र के जंक्शन से निकलकर अपने दोस्त को कॉल करती है और 40 किलोमीटर के बाद में उसका दोस्त मिलता है। दोनों आपस में बात करते हैं और बाइक पर बैठते हैं, जो स्कूटी थी उस पर, और आगे चले जाते हैं। वर्षा घाट के जंगल करीबन 80 किलोमीटर, जैसे पुणे जंक्शन से 80 किलोमीटर की दूरी पर वर्षा घाट के जंगल होते हैं। वहाँ पर दोनों अंदर तक गहराई के अंदर चले जाते हैं और वर्षा के जंगलों में बहुत बारिश हो रही थी, इसलिए वहाँ के नज़ारे भी बहुत खूबसूरत थे। और राधा अग्रवाल जैसे ही फ़ोटो शूट कराने के लिए
पास में खड़े झरने के पास में जाती है तो उसकी फ़ोटो शूट करता है और फिर बोलता है कि अब तुम्हारी करीबन 2 या 3 हॉरर फ़ोटो खींचे जो कि बहुत ही पब्लिसिटी पाती है। आपने ही देखा होगा कि जो एक्टर्स और एक्ट्रीन होती है वह हॉरर फ़ोटो अपलोड करते हैं तो लाखों में मिलियन में उनके व्यू आते हैं और फ़ोटो पर लाइक कमेंट शेयर भी आते हैं। और यह सुनकर राधा अग्रवाल मान जाती है और राधा अग्रवाल भी अपनी हॉरर फ़ोटो खिंचवाने के लिए तैयार हो जाती है। अब राधा अग्रवाल की हॉरर फ़ोटो खींचने के लिए वह उसके हाथ पैर बांध देता है और आंखों पर पट्टी डाल देता है। यह काम कंप्लीट होने के बाद में वह उसके जेवरात निकालता है और अपने धारदार चाकू से उसका गला और उसके पैर में और उसके शरीर के हर जगह ऐसा कोई अंग नहीं बचा था जहाँ पर उसने उसके चीरे या उसको खोपा नहीं था। और बेरहमी से राधा अग्रवाल की हत्या करके वह करीबन 1 बजे वहाँ से निकलता है। उसके बाद में वह आगे जाता है और अपने टी स्टॉल पर चला जाता है। वहाँ पर स्कूटी को खड़ा करता है और स्कूटी में उसका फ़ोन रख देता है। अब वह आराम से और बेचैन नींद में जाकर सो जाता है। उसे कोई चिंता नहीं थी कि पुलिस उसे पकड़ भी सकती है। करीबन सुबह वह उठता है और अपना जो भी हिसाब था वहाँ से चुकता करता है और अपने गांव कर्नाटक के लिए निकल पड़ता है। गांव जाने के बाद में वह सोचता है कि अब कोई नहीं पता चलेगा या किसी को नहीं पता चलेगा। लेकिन पुलिस जैसे ही राधा की हिस्ट्री खंगालती है और राधा की फ़ोन कॉल वीडियो कॉल देखती है तो उन्हें पता चल जाता है कि आनंद निगम नाम के व्यक्ति से उसकी घंटों तक बात होती है और उसकी लोकेशन कर्नाटक के किसी गांव के अंदर बताई जा रही थी। और पुलिस वहां पर जा धमकती है और वहां से आनंद निगम को उठाती है और आनंद निगम बोलता है कि मैं किसी राधा अग्रवाल को नहीं जानता हूं। तो उसे वीडियो दिखाए जाते हैं, चैट दिखाई जाती है तो वह चाहकर भी झूठ नहीं बोल सकता था और उसने अपना गुनाह कबूल किया। उसके बाद में उसे पूछती है पुलिस कि उसकी बॉडी कहाँ पर है तो वह बोलता है कि वर्षा घाट के उन्हीं घने जंगलों में फेंक दी है मैंने। पुलिस को डर था कि उसकी बॉडी को जंगली जानवर न नोच ले, इसलिए वह एक्शन में रातों रात आनंद निगम को लेकर उसी जगह या क्राइम सीन पर पहुंचती है। लेकिन बहुत देर हो चुकी थी, उसकी बॉडी के कई पार्ट गायब हो चुके थे, जंगली जानवर खा चुके थे और उसकी बॉडी बरामद की जाती है और आनंद निगम के ऊपर केस किया जाता है और सज़ा उसे उम्र कैद की सज़ा सुनाई जाती है और जो गहने थे वह लेकर उसके परिवार को दिए जाते हैं और यहीं पर कहानी समाप्त होती है। जाते जाते मैं यह कहना चाहता हूँ कि किसी भी सोशल मीडिया की साइट पर विश्वास नहीं करना चाहिए। इतना ही हिंद, जय भारत। मिलते हैं किसी अगले एपिसोड के अंदर।